الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان في كل زمان ومكان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. بزرگان محترم، قرآن مجید کی ایک آیت آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ مومن مردوں سے فرما دیجئے کہ وہ اپنی آنکھوں کو پست رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یہ ان کے حق میں پاکی کا، صفائی کا، پاکیزگی کا ذریعہ ہے. اور بلا شبہ اللہ تعالی ان تمام چیزوں سے باخبر ہے جو تم کرتے ہو، جو لوگ کرتے ہیں. یہ ترجمہ ہے آیت کریمہ کا. دین اسلام میں جو احکام دیے گئے ہیں ان میں سے ایک بہت ہی تاکیدی حکم یہ ہے کہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کرو، نگاہوں کو نیچے رکھو، پست رکھو، حرام چیزوں کو نہ دیکھو، نہ محرموں کو نہ دیکھو. یہ حکم احادیث کے اندر بھی ہے اور قرآن مجید کی اس آیت کے اندر بھی ہے جو ابھی آپ کے سامنے تلاوت کی گئی. اور جس طرح مردوں کو اللہ نے یہ حکم دیا، اسی طرح عورتوں کے بارے میں بھی حکم ہے. اسی کے بعد قل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن ویحفظن فروجهن. اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام، آپ مومن عورتوں کو بھی کہہ دیجئے کہ وہ اپنی نگاہوں کو پست رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. مردوں کو بھی حکم دیا گیا ہے کہ وہ نگاہوں کی حفاظت کریں، اور عورتوں کو بھی حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنی نگاہوں کی حفاظت کریں. حفاظت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی غلط چیز کو، ناجائز چیز کو، حرام چیز کو نہ دیکھے. نامحرم عورت مرد کے لیے حرام ہے کہ اس کو دیکھے. نامحرم مرد عورت کے لیے حرام ہے کہ اس کو دیکھے. یہ ہے اللہ تعالی کا حکم، اور اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم. اس آیت پر غور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اے نبی، آپ کہہ دیجئے کہ اپنی نگاہوں کو پست رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں. دونوں کے اندر جوڑ یہ ہے کہ نگاہ اگر پست رہتی ہے، نیچے رکھتے ہیں، تو آدمی غلط کاری سے بچتا ہے، اور اگر خدا نہ خواستہ اپنی نگاہوں کو آزاد چھوڑ دیا، نہ دیکھنے کی چیزوں کو دیکھنے لگا، نہ محرموں پر ڈالنے لگا، تو نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ برائی میں مبتلا ہو جاتا ہے، زناکاری میں مبتلا ہو جاتا ہے، فحشکاری میں مبتلا ہو جاتا ہے. اسی اللہ نے ایک حکم تو یہ دیا کہ اپنی نگاہوں کو پست رکھیں، اور دوسرا حکم یہ دیا کہ شرمگاہوں کی حفاظت کریں. اسے کہ ان دونوں کا بڑا خاص جوڑ ہے،
और अल्लाह ये चाहते हैं कि इस्लामी माशरा पाकीजा हो, उसके अंदर गंदगियां ना हो, उनके अंदर रजाइल ना हो, एक बड़ा पाकीजा माशरा हो। इस पाकीजे माशरे के लिए यह जरूरी करार दिया गया कि निगाहों को पस्त रखने का हुक्म दिया और इसी तरह पर्दे का हुक्म दिया गया, औरतों को पर्दे में रखने, पर्दे में रहने का हुक्म कि वो बेवजह बाहर न निकले, बेवजह किसी से बातचीत न करें, बेवजह अपना चेहरा किसी के सामने न खोले। और फिर मर्दों को हुक्म इधर दिया कि वो अगर किसी जरूरत से निकल भी आए तो तुम्हारा काम यह है कि तुम अपनी निगाहों को नीचे रखो और पस्त रखो। एक सहाबी हैं, वो कहते हैं कि मैं रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछने गया, यह बात पूछने के लिए गया कि अगर किसी औरत के ऊपर अचानक नजर पड़ जाए तो क्या है। कहते हैं कि मैंने अल्लाह के रसूल अलैहि सलात वस्सलाम से पूछा कि अचानक औरत के ऊपर निगाह पड़ गई तो। आपने फरमाया कि अपनी निगाहों को फेर लो, अपनी निगाहों को फेर लो, यह तुम्हारा काम है। जा रहे थे, अचानक पड़ गई, लेकिन पढ़ने का मतलब तो यह नहीं है कि देखते ही रहो, बल्कि अपनी निगाहों को फेर लो। यह मुस्लिम शरीफ के अंदर हदीस आई हुई है। एक और हदीस के अंदर आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली करम अल्लाह तआला वजहु से फरमाया कि ऐ अली, ला तुतबिइन नजरतन नजरा, यानी औरत को उसके ऊपर निगाह पड़ जाए तो दूसरी दफा निगाह ना डालो। और फिर उसके बाद में फरमाया क्योंकि पहली निगाह तो माफ है, दूसरी निगाह माफ नहीं है। उलमा लिखते हैं कि पहली निगाह से मुराद वो निगाह है जो अचानक पड़ जाए, पहली निगाह भी अगर कसदन डाली तो वो भी हराम है, लेकिन अगर कसदन नहीं डाली, चल रहे थे, कहीं जा रहे थे, कहीं देख रहे थे, अचानक कोई औरत सामने आ गई, निगाह पड़ गई, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि ये पहली निगाह जो अचानक तुम्हारी पड़ गई है ये तो तुम्हारे हक में माफ है, इसलिए कि तुमने कसद से, इरादे से इसको नहीं देखा। और फरमाया कि दूसरी निगाह तुम्हारी माफ नहीं, यानी अगर फिर उसके बाद देखने लगो, अब वो निगाह जमा दे तो भी दूसरी निगाह है, और अगर हटाकर फिर दोबारा डाले तो वो भी दूसरी निगाह है। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया कि पहली निगाह जो अचानक पड़ जाती है वो माफ, लेकिन अगर कसदन तुमने देखा, दूसरी दफा फिर देखा, ये तुम्हारे हक में माफ नहीं है। और ये निगाहों का गलत तौर पर इस्तेमाल, ना महरमों पर इसका इस्तेमाल, हदीस के अंदर इसको जिना से ताबीर किया गया है। जिस तरह एक जिना वो होता है जिसको सब जानते हैं, इसी तरह यह भी जिना है कि किसी औरत के ऊपर, नामहरम औरत के ऊपर आंखें डाली जाए। हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह अनु की हदीस है कि उन्होंने कहा, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم العينان تزنيان واليدان تزنيان والرجلان تزنيان والفرج تزني। कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये दो आंखें भी जिना करती हैं, दो हाथ भी जिना करते हैं, ये दो पैर भी जिना करते हैं, और शर्मगाह भी जिना करती है। देखो, अल्लाह के नबी ने शर्मगाह के साथ साथ इन चीजों को भी बयान कर दिया, आंखें भी जिना करती हैं, हाथ भी जिना करते हैं, पैर भी जिना करते हैं। बुखारी और मुस्लिम के अंदर एक हदीस आई है, उसके अंदर यह फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि आंखें जिना करती हैं और आंखों का जिना देखना है, जुबान भी जिना करती है और जुबान का जिना गैर महरम से बातचीत करना है, इसी तरीके पर पकड़े, छुए,
ये हाथ का जीना है, और अगर बुराई की नीयत से उसकी तरफ चले तो ये चलना पैरों का जीना है। इस तरीके पर जिना ही नहीं, जिना के ये मुकद्दमात ये भी हराम है और नाजायज है, और इसके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है कि अपनी आंखों की हिफाजत करो। इसी तरह बुराई की नीयत से न हाथों को इस्तेमाल करो, न जुबान को इस्तेमाल करो, न पैरों को इस्तेमाल करो, इन सब चीजों के ऊपर पाबंदी। लेकिन आज का माहौल बड़ा ही खतरनाक बनता जा रहा है, और इस गलत माहौल में अच्छे अच्छे लोग फिसल जा रहे हैं। नमाज पढ़ते हैं, रोजा रखते हैं, जिक्र और तस्बीह करते हैं, लेकिन उसके बावजूद आंखों को काबू में नहीं रखते। एक तरफ औरतों की गर्म बाजारी और बेहयाई, बाजारों में, सड़कों में, मुख्तलिफ इदारों में, और दूसरी तरफ यह है कि अल्लाह का डर और खौफ और आखिरत की फिक्र और तलब यह अंदर से गायब हो गई। नतीजा हो रहा है कि आंखों की हिफाजत का मसला बहुत ही टेढ़ा हो गया। अच्छे अच्छे लोग इसके अंदर मुलव्वस होते चले गए और मुलव्वस होते चले जा रहे हैं, और बहुत सारे वो लोग हैं जो इस गुनाह को गुनाह तक नहीं समझ रहे। आज इतना आम हो गया ये गुनाह कि गुनाह को गुनाह भी नहीं समझा जा रहा है, बल्कि एक फैशन हो गया है। औरतों से बातचीत हो रही है, औरतों से मजाक हो रहा है, औरतों को देखा जा रहा है, औरतों के साथ में बैठना उठना हो रहा है, और इन चीजों के ऊपर लोग ये समझ रहे हैं कि कोई बुराई नहीं, हालांकि ये सब का सब हराम है। और जिना के हुक्म में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस आपके सामने पेश कर चुका हूं। मालूम हुआ कि इस बदतरीन किस्म की हरकतों से, कामों से एक मुसलमान को पूरी तरह महफूज रहना चाहिए, अपनी आंखों की हिफाजत करनी चाहिए। पहले जमाने में जो लोग थे, अगर उनकी निगाह गलत तौर पर कभी उड़ गई तो उनका दिल कांपने लगता था, वो अपने नफ्स को सजाएं देते थे और अल्लाह के सामने गिड़गिड़ाना शुरू कर देते थे। रोते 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 ऐसा उनका हाल हो जाता था कि बाज़ अकाबिर के बारे में है कि कभी उनकी निगाह पड़ गई तो रोते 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 उन्होंने अपनी आंखें जाये कर दी। एक सहाबी थे, उनका नाम था हजरत सालबा बिन अब्दुल रहमान, सालबा बिन अब्दुल रहमान। एक बार अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने उनको किसी काम से भेजा। जब वो काम के लिए गए तो एक अंसारी सहाबी के मकान पर से उनका गुजर हुआ। उस जमाने में छोटे छोटे मकानात होते थे, ऐसे महफूज नहीं जैसे कि आज। गुजरते गुजरते उन्होंने उनके मकान में देख लिया, दरवाजा गालिबन खुला होगा, या कोई ऐसी बात होगी या कोई दरीचा होगा, तो उनकी निगाह उन सहाबी की औरत पर पड़ी जो उस वक्त में गुस्ल कर रही थी। अचानक तो पड़ी, लेकिन फिर उसके बाद उन्होंने मुकर्रर सहकर्र देख लिया। बस इतना उनके साथ मामला हुआ, इतने में उनके दिल के अंदर अल्लाह का डर पैदा हुआ, खौफ पैदा हुआ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी डर पैदा हुआ कि अल्लाह के नबी को अगर मेरी हरकत मालूम हो गई तो क्या होगा। हालांकि हुआ क्या है, एक औरत पर निगाह पड़ी है और एक से दो बार उसको देख लिया है, जिसको आज लोग गुनाह नहीं समझ रहे और उसको कोई बुराई नहीं समझ रहे, लेकिन वो सहाबी परेशान हो जाते हैं और उनको इस बात का खौफ होता है कि कहीं ऐसा ना हो कि अल्लाह के नबी पर मेरे इस गुनाह के सिलसिले में वही नाजिल हो जाए। तो वो वापस आने के बजाय डर के मारे भागते हुए बहुत दूर निकल गए मदीने के बाहर, जिधर को मक्के का रास्ता है उधर जो पहाड़ियां, उन पहाड़ियों में जाके कहीं छुप गए। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम इधर इंतजार में है, लेकिन उनको आने की हिम्मत नहीं हो रही है। यहां तक कि 40 दिन गुजर गए, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम भी परेशान हैं कि कहां चले गए, कहां चले गए। आपको पता कुछ नहीं चला,
40 दिन के बाद जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आए और आपको बताया कि अल्लाह ने आपको सलाम सुलाया और यह बताया है कि आपका वो उम्मती जो भाग के गया है वो मदीने मक्के के दरमियान की पहाड़ियों में। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने हजरत उमर को बुलाया और हजरत सलमान फारसी को बुलाया और दोनों से कहा कि देखो सालबा गायब हैं और मुझे इतनी इत्तला मिली है कि वो मक्के मदीने के दरमियान की पहाड़ियों में हैं, जाओ तलाश करके उनको लेके आओ। ये दोनों हजरत निकले। मदीने के बाहर निकलने के बाद एक चरवाहे से उनकी मुलाकात हुई। चरवाहे से पूछा, जिसका नाम था जुफाफा, कि अरे जुफाफा, तुमने किसी नौजवान को इधर देखा है? पहाड़ियों में तुम जाते रहते हो चराने के लिए, तो कहीं किसी नौजवान को देखा? तो जुफाफा कहने लगे कि अच्छा, वो आदमी क्या जो जहन्नम से पनाह मांगने के लिए भाग गया है? तो हजरत उमर ने पूछा कि तुम्हें कैसे पता चला कि वो जहन्नम से भागना जहन्नम से बचने के लिए गया है? वो कहने लगा कि मैं यहां देख रहा हूं, जब रात होती है तो एक नौजवान निकल आता है बाहर और आने के बाद वो जो है अल्लाह से अजीब किस्म की दुआएं करता रहता है और रोता रहता है, पलाता रहता है, चीखता रहता है, सजदा रुकू करता रहता है और उसके साथ यूं कहता रहता है कि जहन्नम से कैसे पनाह मिलेगी, ऐ अल्लाह क्या अच्छा होता कि मेरी रूह कब्ज कर ली जाती, क्या अच्छा होता कि मैं मर जाता, और क्या अच्छा हो कि अगर आप मुझको दोबारा जिंदा ही न करें और फिर कोई फैसले का नंबर ना आए। यानी कयामत में हिसाबों किताब का खौफ हो रहा है। किस बात की वजह से? एक औरत पर निगाह डाल दी थी, उनको यह गुनाह इतना बड़ा महसूस हो रहा है कि अल्लाह से ये दुआएं मांग रहे हैं कि अल्लाह मैं मर जाऊं तो कितना अच्छा, आप मेरी रूह कब्ज कर लें तो कितना अच्छा, और दोबारा जिंदा ही न करें तो कितना अच्छा, और फिर फैसले के लिए मुझे उठाया ना जाए तो कितना अच्छा। वो कहने लगा ये दुआएं वो नौजवान करता रहता है, इससे मैं समझा हूं कि शायद आप इसी के बारे में पूछते हो। हजरत उमर ने कहा हां हां वही वही वही, जरा लेके चलो, बताओ कहां है वो। तो वो उन पहाड़ियों के पास इन दोनों हजरत को लेके गया। इंतजार करते रहे, इंतजार करते रहे कि पहाड़ियों से वो कभी निकलेगा, कौन सी पहाड़ी में कहां छुपा है पता नहीं। रात हुई तो देखा कि वो बाहर निकल के आए और सजदे में पड़कर दुआएं करने लगे। हजरत उमर आगे बढ़े और जाकर उनको उठा के अपने गोद में डाल लिया। तो वो चीखने लगे और कहने लगे ऐनल खलास मिनन्नार, ऐनल खलास मिनन्नार, दोजख से छुटकारा कब होगा, दोजख से खुद छुटकारा कैसे होगा। ये जोर जोर से चीखे मार रहे थे। हजरत उमर कहने लगे मैं उमर हूं उमर। जरा उनको होश आया, कहने लगे अच्छा आप उमर हैं, जरा मुझे बताओ मेरे गुनाह का कोई इल्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो नहीं हो गया है? उन्होंने कहा हमें तो पता नहीं, अलबत्ता इतना हुआ कि कल अल्लाह के नबी ने तुमको याद किया और तुम्हारी तलाश के लिए हमको भेजा, हम तलाश करते करते तुम्हारे पास में आए हैं। तो उन्होंने लजाजत के साथ में कहा एक दरख्वास्त तुम्हारे से यह है कि तुम मुझे अल्लाह के नबी की खिदमत में जब लेके जाओ ऐसे वक्त में लेके जाओ जिस वक्त में कि अल्लाह के नबी नमाज पढ़ने खड़े हो गए हो या कम से कम बिलाल कद कामत सलाह बोल रहे हो, ऐसे वक्त में मुझे लेके चलो। हजरत उमर ने कहा ठीक है। उसके बाद वहां से लेके चले। रात का वक्त था ना, ये रात में मुलाकात हुई थी। वहां से चलते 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 जब आए मदीना तो फजर का वक्त हो गया था और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम नमाज के लिए खड़े हो चुके थे। यानी जैसे उन्होंने चाहा वैसे ही अल्लाह के नबी को नमाज में पाया। अब अल्लाह के नबी नमाज के अंदर मौजूद, ये भी जाके सब के अंदर खड़े हो गए, हजरत उमर और सलमान भी खड़े हो गए। कुछ देर तक नमाज चलती रही। जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत सुनने लगे, हजरत सालबा उनके ऊपर बेहोशी तारी हो गई और गिर गए। नमाज खत्म हुई, हजरत उमर सलमान आ गया है। अल्लाह के नबी ने पूछा भाई सालमा का क्या हुआ? उन्होंने कहा या रसूलल्लाह लेके आए हैं। फिर उनको लाके सामने पेश किया, तब तक उनको होश भी बरकरार हो गए थे।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, अरे सालबा, तुम क्यों मेरे से गायब होके कहां चले गए? रोते हुए अर्ज करने लगे, या रसूल अल्लाह, मैं आपसे इसलिए गायब हो गया कि मेरा गुनाह मुझको मजबूर कर रहा था। गुनाह की वजह से मैं आपकी खिदमत में नहीं आया। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें ऐसी आयत बताऊं जो तुम्हारे गुनाहों को साफ कर दे और पाक कर दे? उन्होंने कहा, जी जी फरमाइए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना वफिल आखिरति हसनतन वकिना अज़ाबन्नार, ये दुआ पढ़ो। वो सहाबी कहने लगे, सालबा, या रसूल अल्लाह, मेरा गुनाह तो इससे बहुत बड़ा है, ये दुआ तो शायद छोटे मोटे गुनाहों के लिए काफी हो, लेकिन मेरा गुनाह तो बहुत बड़ा है, वो कैसे माफ होगा? अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह का कलाम तुम्हारे गुनाहों से भी बड़ा है, इसलिए इसको पढ़ा करो। फिर आपने उनकी हालत को देखकर फरमाया कि इनको घर लेकर छोड़ दो। वो घर चले गए। घर गए तो बीमार पड़ गए, ऐसे बीमार, ऐसे बीमार, 8 दिन तक शदीद तौर पर बीमारी में मुब्तला रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हजरत सलमान ने आके बताया कि सालबा तो यूं बीमार चल रहे। अल्लाह के नबी ने कहा, हमें उनके घर लेके चलो। चुनाचे सहाबा हुजूर को लेकर उनके घर गए। जब वहां गए तो उनकी हालत बहुत ही खस्ता, वो खराब, यानी बीमारी का हाल था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका सर उठाकर अपने गोद में रखा, लेकिन हजरत सालबा ने फौरन अपना सर हटा लिया। अल्लाह के नबी ने फरमाया, सालबा, क्या बात है कि मेरी गोद से अपना सर क्यों हटा रहे हो? कहने लगे, या रसूल अल्लाह, ये सर तो नापाक सर है, आपकी पाक गोद में मेरा नापाक सर कैसे रह सकता है, इसलिए मैंने हटा लिया। अल्लाहु अकबर। अजीब बात है कि एक बात हुई और उसका असर यह है कि यहां तक कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गोद में अपना उनका सर रखना चाहते हैं तो उसको रखने भी नहीं देते, अपने आप को यूं गुनेगार समझ रहे। उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बैठे ही हुए थे, जिब्रील अमीन आए। अल्लाह के नबी ने उनसे पूछा, सालमा, क्या चाहते हो? कहने लगे, मग़फ़िरतुज़म्बी, मेरे गुनाहों की मग़फ़िरत चाहता हूं। इतने में जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम आए और सलाम सुनाकर अल्लाह का, ये अल्लाह का पैगाम सुनाया कि अल्लाह फरमाते हैं, ये बंदे, इस बंदे ने ऐसी तौबा की है, ऐसी तौबा की है कि अगर इसके गुनाह पूरी जमीन के बराबर भी हो तो मैं इसकी मग़फ़िरत कर डालूं, इनको मेरा पैगाम सुना दो। अल्लाह के नबी ने उनको पैगाम सुनाया, अल्लाह की तरफ से ये बात आई है। बस इसको सुनते ही एक चीख मारी और फौरन उनकी रूह कब्ज हो गई, उसी पर उनकी रूह कब्ज हो गई। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम ने उसके बाद तजहीज और तकफीन के लिए फरमाया कि भाई इनको नहलाओ धुलाओ और फिर उसके बाद इनका जनाजा तैयार करो। जब जनाजा तैयार हुआ, अल्लाह के नबी तशरीफ लाए और जनाजे की नमाज पढ़ाई। जनाजा जब उठकर चलने लगा, अल्लाह के नबी भी साथ चलने लगे तो अल्लाह के नबी को सहाबा ने देखा कि आप उंगलियों के बल चल रहे हैं और पूरा पैर रख के नहीं चल रहे हैं बल्कि उंगलियों के बल चल रहे हैं। जनाजा कब्रिस्तान गया, दफना दिया गया। दफनाने के बाद जब अल्लाह के नबी वहां से उठे, हजरात सहाबा में से किसी ने पूछा कि या रसूल अल्लाह, आज हमने आपको इस हाल में देखा कि आप उंगलियों के बल चल रहे थे, पंजों को आप रख नहीं रहे थे, आखिर इसकी वजह क्या थी? अल्लाह के नबी ने फरमाया, बात यह है कि इनके जनाजे में शिरकत के लिए हजराते मलाइका फरिश्ते इतनी कसरत के साथ में शरीक हुए कि उनके परों की वजह से मुझे कदम रखने की जगह नहीं मिली। अल्लाहु अकबर। इससे दो ये वाकिया दो चीजें बता रहा है। एक तो ये बता रहा है कि हजरात सहाबा इस गुनाह को कितना अजीम समझते थे, कितना बड़ा समझते थे, और दूसरी तरफ ये कि जो बंदा गुनाह के बाद तौबा कर लेता है
सच्ची पक्की तौबा कर लेता है, अल्लाह उसको अपने दरबार में कबूल कर लेते हैं और उसका मकाम और मर्तबा इतना बुलंद हो जाता है। नौजवानों, यह वाकिया इबरत का वाकिया है। अपने हालात पर गौर करो, हमारी निगाहें कहां कहां बहकती हैं उसको देखो। एक निगाह गलत हो गई, इन सहाबी का यह हाल हो गया, और आज हमारा हाल यह है कि दिन में पता नहीं कितनी बार गुनाह ये कर लेते हैं, हमारे दिलों को एहसास तक नहीं होता कि हमने कोई गुनाह का काम किया भी। उलमा ने मसला लिखा है, गुनाह को गुनाह समझ कर दिया तब तो वो गुनाह है, लेकिन अगर गुनाह को गुनाह न समझा तो आदमी काफिर हो जाता है। गुनाह को अगर गुनाह न समझा तो आदमी काफिर हो जाता है। इसलिए गुनाह अगर कर रहा है गुनाह समझकर, तब भी बहुत बड़ी बात है, उस पर तौबा करना चाहिए, इस्तफार करना चाहिए, गिड़गिड़ाना चाहिए, अल्लाह के दरबार में बेकरार होकर बंदे को हाजिर हो जाना चाहिए। एक और वाकया सुनाता हूं। इमाम मालिक के जमाने में एक बुजुर्ग थे, नौजवान थे। बुजुर्ग होने से ये कोई बुजुर्ग का लफ्ज सुनने से ये ना सोचिए बूढ़े ही होना जरूरी है। अरे भाई, बुजुर्ग तो अल्लाह वाले को कहते हैं। अल्लाह वाला तो 15 साल का भी हो सकता है, 20 साल का भी हो सकता है, 25 साल का भी हो सकता है, 80 बरस का भी हो सकता है। बुजुर्ग के माने अल्लाह वाला। तो एक बुजुर्ग थे इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के दौर में, उनका नाम था यूनुस बिन यूसुफ। बड़े इबादत गुजार। एक दफा वो मस्जिद जाके आ रहे थे, रास्ते में एक औरत पर निगाह पड़ गई तो एक से दो दफा उन्होंने देख लिया। देखने के बाद परेशान हो गए। परेशान होकर उन्होंने उसी वक्त अल्लाह से दुआ की, कहने लगे कि अल्लाह, ये आंख आपकी बहुत अजीमुशान नेमत है जो आपने हमको अता की कि आपकी इताअत के लिए और आपकी फरमाबरदारी में हम इसको इस्तेमाल करें, लेकिन मुझे ऐसा अंदेशा हो रहा है कि मेरा नफ्स कहीं मेरी आंखों से मुझको बहका न डाले और ये आंखें मेरे लिए कयामत के मैदान में जहमत न बन जाए। आपने तो नेमत बनाई, लेकिन ये आंखें के कहीं मेरे हक में जहमत ना बन जाए, इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूं, मुझे इन आंखों की जरूरत नहीं है, ऐ अल्लाह मेरी आंखों को सलब कर लीजिए। एक औरत पर निगाह पड़ी तो इतना असर हुआ, इतना असर हुआ कि अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह मुझे ये आंखें नहीं चाहिए, ये आंख मेरे लिए कयामत में जहमत बन जाएगी, इसलिए आप इसको सलब कर लीजिए। दुआ कबूल हुई। इमाम मालिक कहते हैं आंखों से वो अंधे हो गए। आंखों से अंधे हुए। मैंने उनकी जियारत की है, मैंने उन बुजुर्ग को देखा है, ये इमाम मालिक कह रहे। उसके बाद उनका मामूल ये था कि जब मस्जिद को जाया करते थे तो उनका एक भतीजा था, छोटा सा बच्चा, वो उनको पकड़ के, हाथ पकड़ के मस्जिद को ले जाता, मस्जिद में छोड़कर वो मस्जिद के बाहर इधर उधर बच्चों के साथ खेलने लग जाता। इनको कभी कोई जरूरत होती उस बच्चे को बुलाने की तो उन्होंने कुछ कंकरियां अपने पास में रख ली थी, जब वो बुलाना चाहते उस बच्चे को तो एक कंकरी वो मारते, वो समझ लेता बुला रहे हैं इसलिए आ जाता था। एक बार ऐसा हुआ कि ये मस्जिद में थे और उनको इस्तिंजा जाने की जरूरत पड़ गई, बैतुल खला जाने की जरूरत पड़ गई, लेकिन वो अकेले नहीं जा सकते, आंखों से नाबीना है, तो उन्होंने कंकर उधर मारा, फिर मारा, फिर मारा। वो बच्चा इतना खेल में इधर उधर मशगूल रहा कि उसे एहसास नहीं हुआ। इधर इनको सख्त हाजत पेश आ गई और ये अंदेशा होने लगा कि कहीं मस्जिद ही में इस्तिंजा ना हो जाए और फजीहत ना हो जाए। उस वक्त दोबारा अल्लाह के हाथ सामने हाथ पसारा और कहने लगे कि अल्लाह, मैंने आपसे ये आंखों को सल्ब करने के लिए कहा, आपने दुआ कबूल कर मुझे अंधा कर दिया, लेकिन ऐ अल्लाह कहीं ऐसा ना हो कि आंखें ना होने से आज मेरी फसीहत हो जाए और मस्जिद में गंदगी हो जाए, मुझे जरा आंखें दे दीजिए ताकि मैं जो है अपना काम काज कर सकूं। उसी वक्त आंख आ गई। दोबारा जो गई थी आंख,
इस दुआ की बरकत से अल्लाह ने दोबारा उनको आंखें दे दी। इमाम मालिक कहते हैं मैंने उनको नाबीना होने की हालत में भी देखा और फिर उसके बाद भी मैंने देखा जब अल्लाह ने उनको दोबारा आंखें दे दी थी। ये है अल्लाह के वली और अल्लाह के पाकीजा बंदे जो अपनी निगाहों की यूं हिफाजत करते हैं और कभी कुछ हो जाए गलती यूं परेशान हो जाते हैं। अल्लाह का यही हुक्म है अपनी आंखों को नीचे रखो, अपनी आंखों को पस्त रखो, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करो। अल्लाह मुझे भी आपको भी तौफीक अता फरमाए कि हम भी अल्लाह के तमाम अहकाम के ऊपर बिलखसूस इस हुक्म के ऊपर अमल पर आओ। वह आखिर दावाना अनिल हमदुल्ला।